हेलो गाइस, तो प्रीति अपने चैनल पर लाइव कर रही होती हैं, तभी मैं प्रीति के ग्रुप में जाता हूँ। तो प्रीति का रिएक्शन देखो क्या होता है। पूरी वीडियो जरूर एंड तक देखना। ओकरे टीपीएफ ओकरे हेलो हेलो माइक ऑन हेलो ब्रो माइक ऑन कर ले भाई। गाइस जल्दी लाइक कर दो सारे बंदे 1000 लाइक तो नहीं हो रहा जल्दी कर दो हेलो। गाइस सब्सक्राइब कर दो सारे बंदे Free Fire India is set in a कम मार सारे इंडिया की है, सारे इंडिया की, ये देख इंडिया की है सारे। इधर देख इधर ये कौन खड़ा है मेरे सामने गाइस जल्दी सब्सक्राइब कर दो जितने लोग इसमें देखो पाए मत खिलाओ अब। अरे भाई क्या हो गया यार टीम पर से खेल रहा है तो ऐसे मत बोल।